हम बाज़ार से ख़रीद के लाए हैं और इसका बड़ा बड़ा पेड़ भी होता है। इसका 2 गो बनाएंगे सब्जी ना। हाँ, इसका 2 गो सब्जी बनाएंगे, एगो मार झोड़ बनाएंगे और चटनी भी बनाएंगे। अभी साफ कर ले रहे हैं इसको। कुछ बड़ा बड़ा डांटी, ऐसे बड़ा पेड़ होता है तो पेड़ से तोड़ते हैं, तो उतना दिक्कत तो नहीं है इसमें गंदा उंदा। तुरंत ला के बनाने से। ये डोहड़ी वाला है, ये बहुत अच्छा लगता है खाने में, इस टाइप का। ये फुटकल भी 2-3 प्रकार का होता है। ये वाइट वाला है, लाल वाला भी होता है। अभी का सीज़न में नहीं होता है, लेकिन अभी पता नहीं कैसा मौसम हो रहा है इसलिए हो रहा है। पहले तो ये फरवरी मार्च में होता था। हमको तो लगा था इसे ही डाल देंगे। इसको सुखा के भी रखते हैं, इसको कच्चा भी खाते हैं। तो कई प्रकार से सब्ज़ी खाया जाता है, लेकिन अभी हम लोग कच्चा खाएंगे। कुछ मार जोड़ बनाएंगे, कुछ चटनी बनाएंगे। धो लें, साफ कर लिए हैं। अब जाएंगे धोने। धोने के बाद हम लोग पकाएंगे इसको। अब इसको हम धो रहे हैं, धोने के लिए पानी ले आए हैं। वो वाला पूरा आना चाहिए, मतलब कि थोड़ा सा बड़ा मिले। हाँ, थोड़ा सा देंगे क्योंकि पकाएंगे इसीलिए देंगे, नहीं पकाते तो सुखाने वाला में नहीं देते हैं। इसमें पानी डाल दो। इसमें हम लोग पानी डाल रहे हैं बॉईल करने के लिए। हो गया है। उसके बाद फिर हम लोग रखे थे बना के साग, उसी को हम लोग चढ़ा रहे हैं चूल्हा में पकने के लिए। चटनी बनाने के लिए मिर्चा रखे हैं और ये लहसुन छील रहे हैं। लहसुन को छील लेंगे, उसके बाद चटनी बनाएंगे। मिर्चा और लहसुन को साफ कर लेते हैं पानी से। अब इसमें हम लोग साफ करके, लहसुन है, उसके बाद मिर्चा है, दोनों को मिला के कूट रहे हैं। खाने में ठीक लगेगा चटनी के साथ। इसमें रखें लहसुन और मिर्चा का पेस्ट तैयार हो गया। इसको चटनी में डालेंगे। बंद करते हैं, अब थोड़ा सा और रहने देते हैं। चढ़ाए थे पकने के लिए, ये तैयार हो गया है। अब इसको उतारते हैं, पूरा पक गया है। बहुत अच्छा गीला पक गया है ना।
हो गया ना? हाँ हो गया। इसको इस तरह से मैश ले रहे हैं। हो गया है। फुटकर साग है। फुटकर। हाँ इसका माड़, अभी हम लोग खाना पसा रहे हैं। माड़ बोलते हैं हम लोग इसको। इसे पसा रहे हैं। इसी से फिर माड़ छोड़ भी बनाएंगे। और के लिए हांडी पे चढ़ा रहे हैं। सरसों का तेल। पीसे हैं, पिसा हुआ मिर्चा और लहसुन है, उसी को डालते हैं। प्याज भी डाल रहे हैं। प्याज को, लहसुन और मिर्चा को भून रहे हैं। टमाटर को डालेंगे तो इसलिए समय जल्दी चलेगा। टमाटर को भी डाल। नमक डाल रहे हैं। पहले साग में भी नमक पड़ा है, कम डालें। कम डाल रहे हैं। टमाटर पूरा अच्छी रीति से गल गया है। अब इसमें हम लोग मार डालेंगे चावल। चावल खाना बनाए थे उसका माड़ है, जिसको पसा के रखी थी हांडी में, इसी को डाल देंगे। दाल की जगह हम लोग आज इसी को झोल बना रहे हैं। बहुत ही अच्छा लगता है इसका हांडी को बनाया हुआ। टेस्ट बहुत अलग है। कैसे भी बनाओ ना टेस्ट लगेगा। सिंपल ही बना दो ना, टेस्ट आ जाता है मिट्टी का बर्तन का। क्या है, अभी खाने लायक तैयार हो गया है। दाल के बदले हम लोग इसका इस्तेमाल करेंगे चावल के साथ। अब ये पक गया। हाँ अभी अच्छा से खौल गया ना पूरा। पूरा अच्छा से खौल गया। अब इसको उतार देंगे, पक गया है पूरा। इसको हम लोग चावल के साथ खाएंगे आज।
किया है। खाने हम लायक लोग तैयार हो गया। चावल के साथ खाएंगे। ये हम लोग अब चटनी बना रहे हैं बचा हुआ को। आधा को हम लोग माड़ झोड़ के लिए बन रखे, माड़ झोड़ बनाए, और ये हम लोग चटनी बनाएंगे जो चावल के साथ खाएंगे। इसको भी चटनी बहुत अच्छा लगता है। इसको थोड़ा और मैस के ऐसे ही हाथ में मैसेंगे, मैस के थोड़ा सा चूर करेंगे। उसके बाद ये हम पीस के रखे थे, मिर्चा था और इसमें लहसुन था, इसको पीस के रखे थे, इसको हम डालेंगे। नमक तो पहले से ही पड़ा हुआ था, इसलिए नमक नहीं देंगे। इसमें लोग टमाटर भी डाल सकते हैं, लेकिन हम लोग टमाटर नहीं डाल रहे हैं, ऐसे ही सादा वाला बना रहे हैं। सादा वाला है। बन गया। सरसों तेल थोड़ा सा डाल रहे हैं। हाँ, स्वाद में अच्छा लगेगा। इसमें कोई भी चोखा उखा बनाते हैं तो सरसों तेल जल्दी डालते हैं। बन के तैयार हो गया। अब इसको चावल के साथ खाएंगे।